नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं हमारा वाईफाई टीचशाला यूट्यूब चैनल और यहाँ पर आज आपके लिए हार्टून टेस्ट के लिए 5वां जो भाग आ चुका है। इसमें इतने वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इतने वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आपने ये कर दिए तो सोच लीजिए कि आप पास हों। ठीक है, संडे को नहीं ले पाया, पिछले संडे को नहीं ले पाया तो काम में ज़्यादा बिजी रह जाते हैं, घर पे काम चला है, तो आज वीडियो लाने की सोची है टेस्ट की। तो वीडियो को जरूर ध्यान से देखा करें और आपको बता दें जो टाइपिंग स्पीड मैं बता रहा हूँ तो उसको देखते हुए मुझे लग रहा है कि टाइपिंग स्पीड कहीं ना कहीं आपकी डाउन भी आ सकती है, क्योंकि बच्चों का जो रुझान है वो हार्टून की तैयारी पे कम हो गया है, मुझे लग रहा है ऐसा। ठीक है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं सभी साथी की कि आपकी कैसी तैयारी चल रही है। तो यहाँ पर आज जो अभी मैं आपको बता दूँ, पहला क्वेश्चन है आज का, क्वेश्चन 1। INT ब्रैकेट शुरू -87.1 ब्रैकेट बंद रिटर्न, इसका जो क्या अर्थ होगा, अगर हम ये डालते हैं तो इससे क्या होगा, हमारे पास क्या प्रभाव पड़ने वाला है, तो ये बताइए आप फटाफट से डिस्क्रिप्शन में लिखिए। आपको स्वाब की बार मैंने थोड़ा इसमें बदलाव किया टेस्ट में, मैं साथ के साथ आपको बताता रहूँगा आंसर भी, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कभी ज़्यादा लंबा आंसर अलग से सीट बनाने में, और आपको ताकि अच्छा सा फायदा हो। तो फटाफट बताइए सभी साथी क्या आंसर आ रहा है, कमेंट बॉक्स में लिखें। और आंसर लिखना आपने, जैसे पहले का आंसर आएगा 2 तो 1-2 ऐसे लिखना आपने। फिर सेकंड क्वेश्चन का 2-3 जो भी डैश लगा के आंसर लिखना है, और अपनी नोटबुक में नोट भी कर सकते हो या इनको आप ऐसे भी याद कर सकते हो, क्योंकि ये मैंने बना दिया। अगर आप कहोगे कि सर हमें इसका जो फाइल दे दो तो वो बाद में आपको मिलने वाले, अभी नहीं कुछ दे सकता आपको मैं। ठीक है, तो आप देखिए आंसर आएगा इसका, पहले का आंसर आपको बता दें, पहले का आंसर आएगा 3 -68। अगर हम ये फार्मूला लगाते हैं तो प्राप्त होता है -68। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द मैक्सिमम फाइल साइज इन वर्ड इज। फटाफट आपको 10 सेकंड मिलने वाले हैं यहाँ पर, फटाफट से आंसर डालिए। द मैक्सिमम फाइल साइज इन ए वर्ड, मैक्सिमम साइज पूछा गया वर्ड फाइल में, फटाफट बताइए, जल्दी से जल्दी कमेंट करें, देखते हैं कौन बाजी मारता है, किसका आंसर सही आता है। फटाफट देखिए, बता दें, आपको बता देते हैं यहाँ पे आंसर आएगा 2, यानी कि दूसरे का 2 यानी कि 32 MB ये मैक्सिमम फाइल साइज होता है वर्ड की फाइल में, आप करके देख सकते हो। नेक्स्ट, द डिफॉल्ट वैल्यू ऑफ टैब स्टॉप इज। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। फटाफट से फटाफट से कमेंट करें और आपको बता दें डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है मेरा वाईफाई टीचशाला का, उसको ज्वाइन करें। मेरा टेलीग्राम ID @wifi टीचशाला 0001 मुझसे बात करने के लिए, और यही हमारी इंस्टाग्राम ID है वाईफाई टीचशाला 0007, और फेसबुक का ID आपको पता होगा वाईफाई टीचशाला, यूट्यूब वही है वाईफाई टीचशाला लिखोगे मिल जाएगा आपको हमारा फेसबुक ID भी। आंसर बता देते हैं आपको, इसका आंसर आएगा 2, यानी कि 2.5 इंच। पहले का भी 2 था, दूसरे का भी 2 है। ठीक है, यानी कि 3-2 लिखना आपने। ठीक है, यानी कि 0.5 इंच इसका आंसर आता है। और फोर्थ क्वेश्चन है 3 मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर्मेटिंग एट्रीब्यूट्स आर। आंसर 1 देख रहे हैं आप, सेकंड देख रहे हैं, थर्ड देख रहे हैं। और पहला है लेफ्ट राइट जस्टिफाई, और सेकंड है बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन, थर्ड है स्टाइल फॉन्ट साइज, और फोर्थ है कट कॉपी पेस्ट। पेस्ट का मतलब होता है चिपकाना, आपको पता भी होगा हिंदी में चिपकाना मतलब होता है इसका। आंसर आपको बता देते हैं, इसका आंसर बहुत आसान है। ये पूछा गया है 3 मोस्ट इंपोर्टेंट फॉर्मेटिंग जो बार बार हम यूज करते हैं। देखिए आ गया बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन, ये 3 चीज है जो हम वेरी इंपॉर्टेंट है, जो हम इनको यूज करते हैं बार बार।
बिल्कुल नॉर्मल यूज में आती है लगातार। आशा करता हूँ आपको ये ध्यान क्वेश्चन साथ में याद हो रहेंगे। और मुझे ये बताना ये वाला तरीका बढ़िया है या पहले वाला तरीका बढ़िया था, ये मुझे बताना टेस्ट का, ठीक है? क्योंकि पहले मैं लास्ट में आंसर देता था, अब मैं साथ में आपको बता रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत न आए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, साफ साफ आप देख सकते हैं, द मिनिमम जूमिंग परसेंटेज इन ए वर्ड डॉक्यूमेंट। द मिनिमम जूमिंग परसेंटेज इन ए वर्ड डॉक्यूमेंट इज, फटाफट लिखिए। 15%, 5%, 10%, 1%। कमेंट बॉक्स में फटाफट डालें अपना। फटाफट आंसर डालिए, जो तरीका मैंने बता रखा उसी हिसाब से। और वीडियो को लाइक और साथ में शेयर करते रहें। चलो बता दें, पूछा गया मिनिमम पूछा गया है ना कि मैक्सिमम। मिनिमम होता है 10%। थर्ड इसका सही आंसर रहेगा 10%, यानी कि थर्ड आंसर नंबर 3, 10% इसका रहेगा मिनिमम। जो कम से कम होता है जूमिंग साइज होता है डॉक्यूमेंट का वर्ड में, वो 10% होता है। अगला आ गया, अगला पढ़िए। द सेल एड्रेस द सेल एड्रेस ऑफ 28 कॉलम एंड 15 रो। जो 28वां कॉलम है 15 रो का, उसका जो सेल एड्रेस है वो क्या आएगा? बहुत सी बार आपको मैं करा भी चुका हूँ यह, और यह बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और जिन साथियों के पास कोई हमारी पुरानी PDF है उनमें ध्यान रखना, उनमें AC 15 मिलेगा, वो गलत है। आप ध्यान करना उस चीज़ को, क्योंकि मैं इसलिए बार बार कहता हूँ, जो स्टूडेंट भले ही चाहे उसके पास हमारे नोट्स हो जो मैंने पहले प्रोवाइड करवाए हुए हैं या नहीं हो, जब तक हमारी वीडियो नहीं देखोगे आप तब तक टेस्ट पास करने की संभावना बहुत कम है। क्योंकि वीडियोज एक होता है रास्ता दिखाना, जो मैं रास्ता यहाँ पर दिखाता हूँ वो आपको वहाँ पे नोट्स में किताबों में नहीं मिलने वाला है, ठीक है? तो यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में डालिए। AB 15, CC 15, CA 15, नॉन जो भी हो कमेंट में डालिए फटाफट, जो आपके मन में हो। मन में नहीं, आपको ये हाथों पे रटे होने चाहिए, मेरी बात यही है। तो आंसर बता देते हैं। यहाँ पर आएगा आंसर पहला, छठे का पहला आंसर आएगा AB 15। तो वीडियो लंबा जरूर होगा, साथ में आंसर बता रहा हूँ मैं, तो आपके सुविधा है या नहीं मुझे बताइए। ये तरीका बेस्ट है या पहले वाला तरीका बेस्ट था? कमेंट करें। अगला क्वेश्चन फिर आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन स्लाइड व्यू स्लाइड अपीयर एज। फर्स्ट आंसर है आउटलाइन व्यू, और सेकंड है फुल स्क्रीन व्यू, थर्ड है शॉर्टर व्यू, और फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव। तो इसका सही आंसर क्या आ रहा है? कमेंट बॉक्स में डालिए, फटाफट डालें कमेंट बॉक्स में। आपको कुछ सेकंड मिलते हैं यहाँ पर, जल्दी कीजिए। अभी 7 क्वेश्चन हुए हैं, अभी 23 क्वेश्चन पेंडिंग है अभी तक, और मिनट हो चुकी है 9। तो वैसे तो 15 मिनट का टाइम मिलेगा आपको वहाँ पे, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ज़्यादा टाइम देख रहा हूँ ताकि आप यहाँ पे परिपक्व तैयार हो जाए यहाँ पे टेस्ट के लिए। तो आंसर देखिए, दोबारा से क्वेश्चन रिपीट करा देता हूँ। इन स्लाइड व्यू स्लाइड अपीयर एज, 4 ऑप्शन दिए गए हैं। जो आपको सही लगता है, जो आपको सही आंसर याद है, कमेंट करें। अब तक लिख दिया होगा, जिनको आता उन्होंने तो लिख दिया होगा, लेकिन अब मेरी बारी आती, मैं बताता हूँ आपका आंसर क्या आने वाला है। क्वेश्चन नंबर 7 है, और ये हमारा टेस्ट है, पाँचवा टेस्ट अब तक का। हमने 5 टेस्ट ले चुके हैं। हर संडे होता है, अब की बार लेट हो गया, पिछले संडे भी नहीं ले पाए थे। तो कोशिश करेंगे लगातार आपको टेस्ट की ऑप्शन टाइप क्वेश्चन भी कराते रहेंगे आपको। और
आप बड़े ध्यान से देख रहे हैं मुझे पता है, और यहाँ पे आपको बता देता हूँ जो क्वेश्चन का आंसर आएगा सेकंड आएगा, 7वें का सेकंड, यानी कि फुल स्क्रीन व्यू। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर 8 है फॉर्मेट। अपर केस है, जो इन्वर्टेड कॉमा शुरू, अपर केस इन्वर्टेड कॉमा और ग्रेटर देन जो भी है अनलिमिटेड कॉमा बंद रिटर्न, इससे हमें क्या प्राप्त होता है, यानी कि जो ये हमने यहाँ पे लिखा हुआ है तो इसका हमें क्या प्राप्त होगा, हमें ये प्राप्त होगा, सेकंड ऑप्शन प्राप्त होगा, थर्ड ऑप्शन प्राप्त होगा, या इनमें से कोई भी नहीं होगा। फटाफट आंसर डाल लीजिए कमेंट बॉक्स में, देर ना करें। चलो आपकी 10 सेकंड कंप्लीट हो चुकी है। मैं बता देना चाहता हूँ यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर 3 अपर केस, ये ऐसे लिखा आएगा। अगर आप ऐसे लिखोगे तो ऐसे लिखा आएगा, आप इसको यूज करके देख सकते हो। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9। द कॉम्बिनेशन ऑफ द कॉलम लेटर एंड रो नंबर 4 ए सेल इन एन एक्सेल वर्कशीट इज कॉल्ड। कॉम्बिनेशन के बारे में पूछा गया। जो कॉम्बिनेशन होता है रो, कॉलम एंड रो का जो कॉम्बिनेशन होता है उस सेल को हम क्या कहते हैं एक्सेल के अंदर। तो यहाँ पे पहला है सेल क्रॉस, नंबर 2 है सेल आइडेंटिफिकेशन नंबर, नंबर 3 है सेल रेफरेंस, नंबर 4 है सेल आइडेंटिटी। आप इसमें क्या कौन सा आंसर देना चाहेंगे फटाफट डालिए कमेंट बॉक्स में, भाई टाइम ज़्यादा हो रहा है ऐसे तो। चलो आंसर मैं बता देता हूँ। आप देखिए इसका आएगा सेल रेफरेंस। सेल रेफरेंस आता है जहाँ पे कॉलम एंड रो मिल जाते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हेन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड गेट लोडेड द ओपनिंग स्क्रीन डिस्प्लेज डॉक्यूमेंट नेम्ड। फर्स्ट आंसर आएगा डॉक्यूमेंट 1, सेकंड डॉक्यूमेंट 1, थर्ड है डॉक्यूमेंट और फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव। क्या सभी सही है? तो कमेंट बॉक्स में फटाफट से डाल दीजिए। आपको सिर्फ मात्र यहाँ पे 10 सेकंड मिलते हैं इसके लिए। तो आपके 10 सेकंड यहाँ पे कंप्लीट हुए और यहाँ पे आपको बता देना चाहते हैं इसका आंसर आएगा डॉक्यूमेंट 1। यानी कि जब हम कोई भी फाइल बनाते हैं, पर्सन पढ़िए व्हेन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड गेट लोडेड द ओपनिंग स्क्रीन डिस्प्ले डॉक्यूमेंट नेम्ड, तो क्या आएगा डॉक्यूमेंट 1। आप कभी भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए कलेक्शन ऑफ वेब डॉक्यूमेंट दैट यूजुअली कंसिस्ट्स ऑफ ए होम पेज एंड सेवरल रिलेटेड पेजेज। आंसर देखिए इंटरनेट, वेबसाइट, मेल बॉक्स, नन ऑफ 3 ऑप्शन, यानी ये तीनों में से कोई भी नहीं। 10 सेकंड आपके स्टार्ट हुए हैं। फटाफट से जो आंसर सही लग रहा है उसको लिखिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए, जल्दी करें, देर ना करें इस बात का। बड़ा आसान क्वेश्चन है, आपको हम बता रहे हैं यहाँ पर। क्वेश्चन एक बार फिर मैं बोल रहा हूँ, ए कलेक्शन ऑफ वेब डॉक्यूमेंट्स दैट यूजुअली कंसिस्ट ऑफ ए होम पेज एंड सेवरल रिलेटेड पेजेज। आंसर आएगा इसका बता दें आपको वेबसाइट। और नेक्स्ट क्वेश्चन है वेबसाइट्स विच कंटेन लिंक टू मैनी अदर वेबसाइट्स डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड। डिपेंड किस पर निर्भर करता है कि फोर्ट, पोस्ट, पोर्टल, नन ऑफ 3 ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं है। तो किस पे डिपेंड करता है ये फटाफट बताइए। आपकी सेकंड शुरू हो जाती है। तो इसका आंसर मैं आपको बता दे रहा हूं, आंसर आएगा आंसर नंबर 3, यानी कि पोर्टल, PORTL इसका आंसर सही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिक्चर फाइल आर टू बी ट्रांसमिटेड इन द फॉर्मेट। किस फॉर्मेट में जो पिक्चर है वो बनती है? और सॉरी हिंदी में बता दिया, नहीं बताना चाहिए था। और फर्स्ट है GIF, सेकंड DOC, थर्ड XLS और फोर्थ है AVI। तो यहां पर जो पिक्चर है वो किस उसमें बनती है? कोई भी पिक्चर लेते हैं वो कैसे आपको मिलेगी, वो आप उसके अंदर मिलेगा GIF है, ये DOC है या XLS है, क्या है? फटाफट से कमेंट करें। तो इसका मतलब पिक्चर फाइल आर टू बी ट्रांसमिटेड इन द फॉर्मेट, ये मिलेगी यहां पे GIF। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बता दें यहां पर,
ट्रांसफरिंग a file from a host computer to your computer, एक होस्ट कंप्यूटर टू योर कंप्यूटर, आपके कंप्यूटर में। तो यहां पर आपको बता दें, पहला डाउनलोडिंग, दूसरा सेविंग, तीसरा है सेंडिंग, फोर्थ है नन ऑफ 3 ऑप्शन। ये इसके आंसर आएंगे। इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है या कौन सा आप सही बताएंगे? फटाफट से बताइए। क्वेश्चन दोबारा से सुन सकते हो। ट्रांसफरिंग ए फाइल फ्रॉम ए होस्ट कंप्यूटर टू योर कंप्यूटर, आंसर बताइए फटाफट। डाउनलोडिंग, सेविंग, सेंडिंग, नन ऑफ 3 ऑप्शन, इनमें से कोई नहीं है। तो यहां पर आपको मैं बता दूं, क्वेश्चन आंसर आएगा इसका डाउनलोडिंग। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे भी आपको ये मिलेगा, 100% मिलेगा आपको, कहीं भी देख लेना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ऑनलाइन डिस्कशन विद पीपल ऑल ओवर द वर्ल्ड ऑन डिफरेंट टॉपिक, आंसर बताइए। कॉलिंग, राइटिंग, चैटिंग, स्पीकिंग, आंसर फटाफट बताइए क्या आंसर आ सकता है इसका। आज का टेस्ट बहुत लंबा हो रहा है क्योंकि साथ में आंसर बता रहा हूं मैं, तो यहाँ पे फटाफट आपको 10 सेकंड मिलते हैं, तब तक आप बताइए, मैं इंतजार कर रहा हूँ, कॉमेंट करें। क्वेश्चन दोबारा से सुनिए। ऑनलाइन डिस्कशन विद पीपल ऑल ओवर वर्ल्ड ऑन डिफरेंट टॉपिक, तो आंसर आएगा कॉलिंग, रीडिंग, राइटिंग और चैटिंग और स्पीकिंग। तो सही आंसर आएगा इसमें आपका चैटिंग। क्या आएगा? चैटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, यानी कि हम अदर में पहुंच चुके हैं हमारे एग्जाम के। विच पार्ट ऑफ द कंप्यूटर वर इज यूज्ड फॉर कैलकुलेटिंग एंड कंपेयरिंग? विच पार्ट ऑफ द कंप्यूटर, ये वर इज में से यार ये गलत हो गया थोड़ा, यहाँ पे सेंटेंस थोड़ा गलत हो गया। चलो इस सेंटेंस को छोड़ो, आप आगे देखो। फॉर कैलकुलेटिंग एंड कंपेयरिंग, तो गलती हो सकती है यहाँ पर। इज में वर इज में से एक आएगा, तो मैंने लिख दिया, जो भी आया लिख दिया, गलती हो गई टाइप में। और यहाँ पे आपको बता दें, और इसमें रहेगा पहला डिस्क यूनिट, दूसरा कंट्रोल यूनिट, तीसरा ALU और फोर्थ है मॉडम। तो ये 4 ऑप्शन है, फटाफट से डालिए। तो बता देते इसका आंसर। आपका इसमें पूरा 16वां क्वेश्चन है और इसका आंसर हम अभी बता देना चाहते हैं। अगर आपको आता है तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, और अन्यथा हम बता ही रहे हैं, आपको घबराने की ज़रूरत आपको है ही नहीं है। इसका आंसर आएगा 3rd, यानी कि ALU। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 17वां क्वेश्चन है, यू कैन प्रिंट, आंसर देखिए, ए रेंज ऑफ सेल बाई रेंज नेम, 2 है एन एंटायर वर्कबुक, ए सिंगल वर्कशीट, और ऑल ऑफ द अबव, ये सभी।
यू कैन प्रिंट, फटाफट बताइए, तुम प्रिंट कर सकते हो इन चीज़ों में, इन चीज़ों जो भी है इन चीज़ों का कर सकते हो, मतलब हिंदी में बता दिया, आप समझ जाना थोड़ा सा, बाकी वहाँ पे आपको कोई नहीं बताएगा हिंदी में, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। तो आपका समय कंप्लीट हुआ, यहाँ पे बता दूँ मैं आपको, इसका आंसर आएगा फोर्थ, यानी कि ऑल ऑफ द अबव, सभी यहाँ काम कर सकते हैं। ए रेंज ऑफ सेल बाई रेंज नेम और ए एंटायर वर्कबुक, ए सिंगल वर्कशीट, ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट, यू कैन कॉपी डाटा ऑफ फॉर्मूलाज, यू कैन कॉपी डाटा ऑफ फॉर्मूलाज, फॉर्मूलाज जो होता है, देखिए आंसर देखिए यहाँ पे, विद द, पहला आंसर विद द कॉपी पेस्ट एंड कट कमांड ऑन द एडिट मेनू, और सेकंड है विद कमांड्स ऑन ए शॉर्टकट मेनू, थर्ड है विद बटन ऑन द स्टैंडर्ड टूलबार, और ए बी एंड, ये है ए बी एंड ए बी सी एंड डी। ये डी लिख सकते हैं क्योंकि ये होता है ए बी सी डी, कई अलग अलग तरह से आपको वहाँ पर आंसर मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे आलो भी आ सकता है, सब भी आ सकता है, और कमेंट बॉक्स में यहाँ फटाफट आंसर डालिए, नहीं तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ यहाँ पे आंसर आएगा इसका, यानी कि हम जो यू कैन कॉपी डाटा ऑफ फॉर्मूला सभी कर सकते हैं इन तरीकों से, विद कमांड, सब तीनों चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं, और लास्ट में क्या कि हम ये तीनों चीज़ें सही है, ठीक है। फोर्थ आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए टेबल, ए टेबल देखिए, ए टेबल वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ए टेबल हिंदी में बता दूं ए टेबल क्या है, देखिए, इज ए ग्रिड ऑर्गेनाइज्ड इन कॉलम्स एंड रोज, सेकंड है इज ए मेथड ऑफ ऑर्गेनाइजिंग डाटा इन यूर डॉक्यूमेंट, और थर्ड है कैन बी क्रिएटेड एंड मॉडिफाइड विद ए बटन ऑन द स्टैंडर्ड टूल बार, और थर्ड है बी एंड सी। आंसर बताइए फटाफट से, 10 सेकंड आपको मिलेंगे बिल्कुल, आज पूरा 30 मिनट लग सकता है मेरे ख्याल से टेस्ट में। आंसर प्लीज गिव। तो आइए बता दें, आपके 10 सेकंड पूरे हुए, आंसर आएगा इसका, पहला आंसर आएगा, और आपको बता दें पहला आंसर है इज ए ग्रिड ऑर्गेनाइज्ड इन कॉलम्स एंड रोज। नेक्स्ट है 20वां क्वेश्चन है, टू कंसर्व कंप्यूटर रिसोर्सेज व्हेन यू हैव कंप्लीटली फिनिश्ड विद ए डॉक्यूमेंट यू शुड, तुम कर सकते हो जो भी डॉक्यूमेंट को, आंसर है क्लोज इट, सेव इट, टाइप इट एंड एडिट इट। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, जब कंप्लीटली फिनिश्ड कर देते हो डॉक्यूमेंट को, कंप्लीटली फिनिश्ड, बात को समझिए क्या कहा गया है, पूर्ण रूप से आप इसको, यानी कि पूर्ण रूप से आप इसको फाइनल कर देते हो, फिनिश्ड, डन हो गया है, तो उसके बाद हम क्या करते हैं उसका, इसमें ये भी कहा पूरा काम करने के बाद फाइल का क्या करोगे उसको, आंसर देखिए, बता देता हूं आंसर आपको फटाफट से, आपका टाइम पूरा हुआ है। क्लोज इट, यानी कि हम उसको क्लोज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन ऑफ द फॉलोइंग स्पेशल कैरेक्टर्स कैन बी यूज्ड इन ए फाइल नेम, क्वेश्चन पढ़िए, व्हेन ऑफ द फॉलोइंग स्पेशल कैरेक्टर कैन बी यूज्ड इन ए फाइल नेम, जो फाइल नेम में आप यूज करते हो स्पेशल, पहला आंसर है द सेमीकोलन, द हाइपन, द पीरियड और द अस्ट्रिक। ये अलग अलग से जो दिए गए हैं आपको पढ़ सकते हैं, 4 ऑप्शन है, फटाफट ऑप्शन डालिए, जो स्पेशली हम यूज करते हैं उसी को हमने बताना है, स्पेशली किसको हम यूज करते हैं फाइल नेम के अंदर। तो आपके 10 सेकंड पूरे हुए, बता दूं आपको, यहाँ पर आंसर आएगा आपका सेकंड, 21वें का 2 है उत्तर, यानी कि द हाइपन, ये हाइपन का निशान हम फाइल नेम में लगाते हैं, बाकी आप किसी को लगाए देख लीजिए, ये यूज करते हैं हम स्पेशल कैरेक्टर, ये यूज करते हैं हाइपन वाला, ठीक है। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए डिस्प्लेड लिस्टिंग ऑफ प्रोग्राम ऑप्शन दैट यूजर्स कैन सेलेक्ट, फर्स्ट मेनू, सेकंड ब्लॉक, थर्ड डाटा आइटम, फोर्थ फाइल। तो इनमें से आप कौन सा ऑप्शन दैट यूज सेलेक्ट करेंगे? फटाफट बताइए। तो आपको इसका आंसर बता देते हैं, इसका आंसर आएगा फर्स्ट, यानी कि मीनू, ठीक है। नेक्स्ट, विच टाइप ऑफ मेमोरी इज फॉर इंफॉर्मेशन दैट डीओएस चेंज ऑन यूर कंप्यूटर, आंसर रैम, सेकंड रोम, थर्ड ERM और फोर्थ है RW एंड RAM ओब्लिक RAM।
तो सही आंसर क्या है? क्वेश्चन पढ़िए, विच टाइप ऑफ मेमोरी, किस टाइप मेमोरी इज फॉर इंफॉर्मेशन दैट टीओएस चेंज ऑन योर कंप्यूटर। फटाफट से बताइए, आपको 10 सेकंड ही मिलते हैं, ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो आंसर मैं इसका बता देता हूं, आंसर आएगा रैम। फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर आता है RAM। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। द वर्ड लेंथ ऑफ ए कंप्यूटर इज मेजर्ड इन। आंसर पहला है बाइट्स, दूसरा मिलीमीटर, तीसरा मीटर, फोर्थ है बाइट्स। तो सही आंसर कमेंट बॉक्स में फटाफट बता डालिए, 10 सेकंड ही मिलेंगे आपको। फटाफट कमेंट में आंसर डालिए अपना, फटाफट, नकल मत करना आपने। तो यहाँ पे आंसर मैं बता देता हूँ आपको, आंसर आएगा आंसर नंबर 4, यानी कि बाइट्स, BITS, बिट्स जो भी बोलेंगे आप इसको। 25वां क्वेश्चन है, हु लॉन्च्ड IBM इज फर्स्ट PC इन 1981। पहला आंसर है डिस्क ड्राइव, दूसरा है रैम, थर्ड है रोम और फोर्थ है पोर्ट। तो फटाफट से डालिए आंसर अपना, जल्दी करें, लंबा हो गया एग्जाम हमारा। अब मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए कि आपको ये वाला तरीका अच्छा लग रहा है या जो पहले तरीका था वो अच्छा है। कमेंट जरूर करें। बैटरी लो हो गई है, फटाफट चार्ज लगा देते हैं। तो इसका आंसर बता देना चाहते हैं, इसका आंसर आएगा फर्स्ट, यानी कि डिस्क ड्राइव। डिस्क ड्राइव, हु लॉन्च्ड IBM इज फर्स्ट PC इन 1981। आंसर आएगा डिस्क ड्राइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26वां, B2C स्टैंड फॉर। आंसर देखिए, पहला बिजनेस टू कंपनी, दूसरा बिजनेस टू कम्युनिटी और तीसरा बिजनेस टू कमीशन और फोर्थ है बिजनेस टू कंज्यूमर। तो आंसर बताइए फटाफट से, आपको 10 सेकंड मिल रहे हैं, ज्यादा नहीं मिलने वाला आपको। फटाफट जो तरीका बताया कमेंट में लिखिए आंसर अपना। और आपको बता दें, टाइपिंग पेज मैंने टेलीग्राम ग्रुप है मेरा डिस्क्रिप्शन में, दिन में उसमें डाल दिया था और अब भी आपको टेलीग्राम में मिलेगा। वाईफाई टीच वाला ग्रुप है, उसमें डाल दिया है मैंने। टाइपिंग टेस्ट वो अलग से पेज है, वो आपको हमारी PDF में नहीं मिलेगा, वो अलग से मैंने कहा था सबसे अलग लेके आऊँगा। और वो टेस्ट है पहले आया हुआ है, बात ध्यान करना है। तो इसका आंसर बता देना चाहता हूँ। आंसर देखिए, फोर्थ आंसर आएगा, यानी कि बिजनेस टू कंज्यूमर। B2C स्टैंड फॉर बिजनेस टू कंज्यूमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, टूल दैट सेंड्स ए स्मॉल पीस ऑफ डाटा टू ए डिफरेंट कंप्यूटर। फर्स्ट आएगा रूटर, सेकंड वेब पेज, थर्ड पिंग और फोर्थ है ईमेल। और एक बात ध्यान रखना है, बहुत सी चीजें वेरी इंपॉर्टेंट है, जैसे ईमेल, इसकी फुल फॉर्म क्या है, इनको भी आप याद करना है। फटाफट बताइए आंसर आपका, टूल दैट सेंड्स ए स्मॉल पीस ऑफ डाटा टू ए डिफरेंट कंप्यूटर। आंसर आप बताएं जल्दी से। स्मॉल पीस बोला है यहाँ पे ऑफ डाटा। तो आपका समय कंप्लीट हुआ, बता दें। इसका आंसर आएगा थर्ड, यानी कि पिंग, PING। क्वेश्चन नंबर 28वां है, अब एग्जाम खत्म होने वाला है। और ए फोल्डर कंटेनिंग अनवांटेड मैसेज दैट कैन बी कंप्यूटाइड व्हेन स्पेसिफाइड बाय द यूजर। यानी कि अनवांटेड जो मैसेज होते हैं, कैन बी इम्पिटाइड व्हेन, जब स्पेसिफाइड बाय द यूजर, तो वो कहाँ पे आपको मिलते हैं। आंसर देखिए, मेल बॉक्स में, आउट बॉक्स में, इन बॉक्स में और त्रास बॉक्स में। यहाँ बात देखिए, कंटेनिंग अनवांटेड मैसेज बोला इन्होंने, नोट कीजिए बात को। अगर पूरा क्वेश्चन आपको याद नहीं हो पाता है तो इस आंसर को, तो अनवांटेड को याद कर लीजिए, साथ में आंसर को याद कर लीजिए। ऐसी चीज़ें बहुत कम मिलेगी, अनवांटेड एक ही शब्द मिलेगा आपको पूरे एग्जाम में। तो सही आंसर बताइए फटाफट से, नहीं मैं बता देना चाहता हूँ आपको। आंसर आएगा त्रास बॉक्स, यानी कि जब हम डिलीट कर देते हैं, हम मैसेज को नहीं चाहते तो वो मिलेगा त्रास बॉक्स में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आ गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, SMTP स्टैंड्स फॉर, यानी कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। आंसर देखिए, आंसर फटाफट बताइए कमेंट बॉक्स में। सीक्वेंस्ड मेल ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल, सिक्योर मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, सैंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। फटाफट से आंसर कमेंट बॉक्स में, 10 सेकंड आपको मिल रहे हैं यहाँ पर। एग्जाम खत्म होने वाला हमारा और आधा घंटा भी पूरा होने वाला है। तो आंसर आपको बता देना चाहते हैं, आपका टाइम समाप्त हुआ है। आंसर इसका थर्ड आएगा 29 में, कहीं सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, या ये आपसे उल्टा पूछा जा सकता है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल का शॉर्टकट क्या है, यानी कि SMTP,
ये बात ध्यान करना है। अब चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर जिसको ये क्वेश्चन भी नहीं आता तो सोच लेना उसको कुछ नहीं आता, भाई हकीकत है। और कोई बात नहीं, अगर आपको इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती तो भी नहीं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता दिया करो बस आपकी सर हमें बिल्कुल भी पल्ले नहीं पड़ रही है, इंग्लिश आती नहीं है, हम टाइपिंग कर सकते हैं, तो आप टाइपिंग ही करते रहो, ठीक है। आपका भी जुगाड़ करेंगे कुछ ना कुछ, लेकिन जहां तक हो सकता है पढ़िए। लास्ट क्वेश्चन है, द पोजिशन ऑफ बीइंग डिस्कनेक्टेड फ्रॉम ए नेटवर्क। फर्स्ट आंसर है इनलाइन, सेकंड है ऑनलाइन, थर्ड है ऑफलाइन, फोर्थ है एटलाइन। फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिखिए द पोजिशन ऑफ बीइंग डिस्कनेक्टेड फ्रॉम ए नेटवर्क। डिस्कनेक्टिंग फ्रॉम ए नेटवर्क, तो कौन सी पोजिशन में आप रहोगे? यहां पर 4 पोजिशन दी गई है आपको, फटाफट बताइए। तो आपका समय कंप्लीट हुआ। यहाँ पे बता दें आपको, लास्ट क्वेश्चन का आंसर आएगा आपका ऑफलाइन। यानी कि क्या पूछा इसने? पूछा द पोजीशन ऑफ बीइंग डिस्कनेक्टिंग, यानी कि जब आप, इसने पूछा है जब आपका नेट बंद हो जाए, तो बंद हो जाए तो आप कैसे होते हैं? आपके व्हाट्सएप पे देखा हुआ आम चीज़ है, व्हाट्सएप पे जब नेट चलाते हैं, व्हाट्सएप पे आते हैं तो ऑनलाइन हमें मिलता है। कोई अगर हमें ऑनलाइन नहीं मिलता तो वो ऑफलाइन हो जाता है, नेट नहीं चल रहा तो उसका, तो इससे मतलब ये हो गया कि ऑफलाइन हो जाते हैं। डिस्कनेक्ट का मतलब होता है ऑफलाइन आ जाना, ठीक है। और ऑनलाइन और ऑफलाइन को हिंदी में क्या कहते हैं इसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, और आप वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा उसका भी। ऑनलाइन और ऑफलाइन को हिंदी में पूछा, हिंदी में क्या कहते हैं? संपर्क असंपर्क जो भी है तो वो कहा जाता है, और मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डालूंगा। बहुत से लाखों लोगों ने उसको देखा है मेरी वीडियो को, और वो अब भी देख रहे हैं, तो आप भी देखिए उसको। तो यहाँ पे आंसर आएगा ऑफलाइन। तो प्रिय साथियों, अगर चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और कमेंट जरूर करना, आपको लाइक करना है, ऐसे निशान आपको मिलेगा। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें। कोई भी दिक्कत आपको आती है, आपको लगता है कोई आंसर गलत है, तो कमेंट जरूर करें। और टाइपिंग टेस्ट की बात आती है, डिस्क्रिप्शन में वाईफाई टीचर वाला टेलीग्राम ग्रुप है, उसमें आपको हमारा टाइपिंग पेज है वो मैंने डाल रखा है, दिन में डाल दिया था, वो आपको मिल जाएगा, अब भी मिलेगा। आप ज्वाइन करो, आपको मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और टेलीग्राम को ज्वाइन करें। और आपकी क्या स्पीड आई है, जिन लोगों को टाइपिंग टेस्ट दे दिया, इसी कमेंट में लिखें कि आपकी क्या स्पीड आई है और आपके कितने मार्क्स सही निकले हैं। कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।